Hello friends, welcome back again to this channel. And in this video we will learn about how to find number of photographs, exposure interval, flying height in aerial photogrammetry part 2. We have already discussed all the same things in part 1. In this video we will take another example with theory and important steps. Let us learn. Now for finding the number of photographs, we need to learn about what is overlap first. Now overlap is the amount by which photograph includes the area covered by another photograph and is expressed as a percentage. इसका मतलब ये होता है कि फोटोग्राफ जब हम लेते हैं तो बहुत सारे फोटोग्राफ्स लेते हैं पर्टिकुलर एरिया का, तो उसके अंदर एक फोटोग्राफ ले लिया, अगर उसी एरिया का दूसरा फोटोग्राफ ले लिया तो उसके अंदर कुछ ओवरलैप होता है या उसी एरिया का थोड़ा बहुत एरिया कवर होता है, तो उसको हम क्या कहेंगे, ओवरलैप कहते हैं और उसको परसेंटेज में एक्सप्रेस करते हैं. द फोटो सर्वे इज डिज़ाइनड टू एक्वायर 60% फॉरवर्ड ओवरलैप. ये क्या होता है मैं आपको दिखाता हूँ. बिटवीन फोटोज अलॉन्ग इथ सेम फ्लाइट लाइन. फ्लाइट लाइन का मतलब होता है जिस पाथ से फ्लाइट या एयरक्राफ्ट मूव होता है फोटोग्राफ लेने के लिए इन द स्काई में, तो उसको हम क्या कहते हैं, फ्लाइट लाइन कहते हैं. एंड 30% लैटरल ओवरलैप बिटवीन फोटोज एंड ऑन एडजेसेंट फ्लाइट लाइंस. इसका मतलब ये होता है कि 60% फॉरवर्ड ओवरलैप होता है उसको हम एंड ओवरलैप भी बोलते हैं, और 30% लैटरल ओवरलैप होता है मतलब साइड ओवरलैप भी होता है. तो एडजेसेंट होता है फॉरवर्ड ओवरलैप, वन एक फोटोग्राफ निकालने के बाद दूसरा फोटोग्राफ, ठीक है, एक ही लाइन में. और लैटरल ओवरलैप होता है एडजेसेंट मतलब आजू बाजू जो फोटोज हम निकालते हैं पर्टिकुलर एरिया के दो फ्लाइट लाइन में, तो उसको हम लैटरल ओवरलैप कहते हैं. तो याद रखें 60% से लेके 70% तक फॉरवर्ड ओवरलैप होता है, 25 से लेके 40% तक लैटरल ओवरलैप होता है. मतलब यहाँ पे हमने जनरल एवरेज वैल्यू ले ली है 60% फॉर फॉरवर्ड ओवरलैप एंड 30% फॉर लैटरल ओवरलैप. लेट अस ऑब्जर्व दिस फिगर. इन दिस फिगर यू कैन सी दिस इज़ द फर्स्ट फ्लाइट लाइन एंड दिस इज़ द सेकंड फ्लाइट लाइन टू कवर द एरिया फॉर डूइंग द फोटोग्राफी. नाउ दिस इज़ द फर्स्ट फोटोग्राफ टेकन बाय द कैमरा, दिस इज़ द सेकंड फोटोग्राफ एंड दिस इज़ द थर्ड फोटोग्राफ. देन यू कैन ऑब्जर्व हियर the first photograph, the area of the first photograph is covered, some part of the area is covered by second photograph, then that area about and that area is 60% covered, that's why overlap is here about 60%. Okay, now similarly in second flight line the area is covered like this. Okay, then in first flight line the area is covered like this, then this part is also overlapped here, then that overlapping is lateral overlap or side overlap, and that this overlap is known as longitudinal overlap. Okay, next you can observe this figure also. Now in this figure this is the first photograph, this is the first photograph taken by the aircraft, okay, and this is the second photograph taken by an aircraft. Okay, now here the area is covered, same area is covered by second photograph some part, and that overlap is known as longitudinal overlap or forward overlap or end overlap. Similarly in second flight line third photograph is taken here like this and fourth photograph is taken like this. Now here that overlap is known as lateral overlap or side overlap, and it is about 30% and this is about 60%. Okay, now this is about the overlapping. In this case again you can see this is the first flight line here. Okay, now this is the which we cover this area, total area 1 2 3 4 6 7. Okay, and this is second flight line. In this case this overlap is known as longitudinal overlap and this overlap is known as lateral overlap.
Now here, 1 and 2 means exposure stations. 1 and 2 is exposure stations, okay, where we take the photographs, okay, and the distance between the two exposure station is known as air-based distance, okay. And the time required between the interval between the exposures, that is called as exposure interval. मतलब जब हम एक फोटोग्राफ्स निकाला और सेकंड फोटोग्राफ निकालते हैं थोड़ी देर के बाद, फिर से थर्ड फोटोग्राफ निकालते हैं, तो इनमें का जो टाइम रहता है फोटो निकालने का, उसको हम क्या कहेंगे, एक्सपोजर इंटरवल. लेट अस लर्न हाउ टू फाइंड द नंबर्स ऑफ फोटोग्राफ्स रिक्वायर्ड टू कवर द एरिया ए. नाउ फॉर दैट वी नीड टू डू सम कंसिडरेशंस. लेट हियर ए बी द टोटल नंबर ऑफ फोटोग्राफ, टोटल एरिया ऑफ फोटोग्राफ. स्मॉल एल इज द लेंथ ऑफ फोटो इन डायरेक्शन ऑफ फ्लाइट. मतलब जिस डायरेक्शन से फ्लाइट जा रही है, जब वहाँ से हम फोटोग्राफ लेते हैं, उसको हम स्मॉल एल कहेंगे, जिसकी एक फोटोग्राफ की लेंथ रहेगी स्मॉल एल. डब्ल्यू बी द विड्थ ऑफ फोटो नॉर्मल टू डायरेक्शन. मतलब ये डायरेक्शन में अगर हम फोटो निकाला तो विड्थ ऑफ फोटो रहेगी, जैसे कि अगर ये फोटो रहेगा तो ठीक है, इस फोटोग्राफ को हम क्या कहेंगे, लेंथ ऑफ फोटोग्राफ, और इस फोटोग्राफ को हम कहेंगे विड्थ ऑफ फोटोग्राफ. S is the scale of photograph which is generally indicated by F upon H. Capital L यहाँ पे रहेगा net ground distance corresponding to L, that is जो भी total ये रहेगा ground का distance रहेगा, length रहेगा जिसका हमको photographs लेने हैं, वो रहेगा. Capital W be the net ground width corresponding to W, मतलब width के साइड में जो भी total area रहेगा, टोटल डिस्टेंस रहेगा अलॉन्ग टू विड्थ, उसको हम क्या कहेंगे, टोटल ग्राउंड या नेट ग्राउंड विड्थ कहेंगे. स्मॉल ए बी द नेट ग्राउंड एरिया कवर्ड बाय ईच फोटो. स्मॉल ए मतलब क्या है कि एक पर्टिकुलर फोटो ने कितना एरिया कवर किया है, या फोटोग्राफ्स से कितना एरिया कवर हो सकता है स्मॉल ए. पी एल बी द ओवरलैप इन डायरेक्शन ऑफ फ्लाइट, जो हमने लास्ट में देखा अलॉन्ग द लेंथ रहेगा 60%. एंड पी डब्ल्यू इज़ द ओवरलैप इन साइड, जो हमने विड्थ में लिया है, जिसको हमने लैटरल विड्थ, लैटरल ओवरलैप भी कहा है, वो रहता है 30% या परसेंटेज, जो भी दिया होता है एग्जाम्पल में ले सकते हैं हम. अब फॉर्मूला क्या है, नंबर ऑफ फोटोग्राफ्स अगर निकालने हैं, अगर प्रॉब्लम के अंदर टोटल एरिया दिया होगा फोटोग्राफ का और नेट एरिया कवर्ड बाई ईच फोटोग्राफ दिया होगा, तो टोटल एरिया बाई कवर्ड बाई फोटोग्राफ, मतलब लेंथ इन टू विड्थ, ये हम कर सकते हैं. नेट एरिया कवर्ड बाय एरिया मतलब स्मॉल ए हम निकाल सकते हैं, जो लास्ट में हमने देखा. तो देन द फॉर्मूला ऑफ नंबर ऑफ फोटोग्राफ्स इज कैपिटल ए अपॉन ए, वेयर ए इज गिवन इन द प्रॉब्लम. इफ इट इज गिवन 250 किलोमीटर स्क्वायर, लाइक कैपिटल ए इज द 250 किलोमीटर स्क्वायर. स्मॉल ए वैल्यू वी नीड टू डिटरमाइन बाय यूजिंग द फोटोग्राफ्स, और उसका जो कुछ भी परसेंटेज रहता है ओवरलैपिंग का, वो देख के निकालना पड़ता है. देन द साइज ऑफ फोटोग्राफ एल इन टू डब्ल्यू, 270 सेंटीमीटर, 230 सेंटीमीटर बाय 230 सेंटीमीटर, या 250 सेंटीमीटर बाय 230 सेंटीमीटर अगर दे दिया है, तो उसमें जो फर्स्ट वैल्यू रहेगी वो स्मॉल एल की रहेगी, दैट इज लेंथ ऑफ फोटोग्राफ, एंड डब्ल्यू रहेगा. तो यहाँ पर ये नेट एरिया फोटोग्राफ हम निकाल सकते हैं. द साइज ऑफ ईच फोटोग्राफ, अब यहाँ पर कभी कभी क्या होता है, ओवरलैपिंग होता है, तो पर्टिकुलर उस ओवरलैप को हमें क्या करना होता है, मिनिमाइज़ करना होता है. तो ये हो गया हर पर्टिकुलर नेट एरिया फोटोग्राफ हो गया, लेकिन ये जो है हमें साइज़ ऑफ फोटोग्राफ निकालनी पड़ती है, तो इसको हम क्या करेंगे, वन माइनस पी एल इंटू एल इंटू वन माइनस पी डब्ल्यू इंटू डब्ल्यू, ठीक है. देन ग्राउंड कवर्ड बाय ईच फोटोग्राफ इज इक्वल टू एस इंटू 1 माइनस पी एल इंटू एल इंटू एस इंटू 1 माइनस पी डब्ल्यू इंटू डब्ल्यू. मतलब टोटल ग्राउंड कवर जो होता है पर्टिकुलर फोटोग्राफ से, उसका ए का फॉर्मूला, मतलब ए वाला जो फॉर्मूला रहेगा, इसको अगर निकालना है तो इस वैल्यू से हम निकाल सकते हैं, 1 माइनस एस इंटू इज इक्वल टू एस इंटू ब्रैकेट 1 माइनस पी एल इंटू एल इंटू एस इंटू ब्रैकेट 1 माइनस पी डब्ल्यू इंटू डब्ल्यू. मतलब एस इज स्केल ऑफ द फोटोग्राफ रहेगा. नेक्स्ट, नंबर ऑफ फोटोग्राफ्स रिक्वायर्ड टू कवर द एरिया ए. ठीक है, तो यहाँ पे क्या होता है, इफ़ एक्चुअल ज्योमेट्री एल
एंड बी नोन, अगर एक्चुअल में एल और बी दिया होगा, नोन नंबर ऑफ़ फोटोग्राफ्स कैलकुलेटेड एज अंडर, तो टोटल नंबर ऑफ फ्लाइट्स, जितने भी नंबर ऑफ़ फ्लाइट्स होते हैं, इनटू नंबर ऑफ़ फ़ोटो इन ईच फ्लाइट्स, कितने नंबर ऑफ़ फोटोग्राफ्स ने लिए पर्टिकुलर फ्लाइट्स में, उसको क्या कहेंगे, टोटल नंबर ऑफ़ फ्लाइट लाइन। देन टोटल नंबर ऑफ़ फ्लाइट लाइन्स इज इक्वल टू विड्थ ऑफ एरिया, दैट इज़ डब्ल्यू, कैपिटल डब्ल्यू, डिवाइडेड बाई वन माइनस पी डब्ल्यू इंटू एस इंटू डब्ल्यू प्लस वन रहेगा। देन अलॉन्ग द लेंथ हैगा, तो टोटल नंबर ऑफ़ फोटोग्राफ इन ईच फ्लाइट लाइन, देन लेंथ ऑफ फ्लाइट स्ट्रिप डिवाइडेड बाई वन माइनस पी एल इंटू एस इंटू एल प्लस वन। ओके, अब टाइम लैग बिटवीन एक्सपोजर, जिसको हमने कहा कि एक्सपोजर इंटरवल, तो उसका फॉर्मूला है टी इज इक्वल टू 3600 इंटू एल अपॉन एस इंटू सेकेंड। अब ये 3600 क्या होता है कि कोई भी पर्टिकुलर वैल्यू, एग्जांपल में जैसे कि 180 किलोमीटर पर आवर दे दी, तो क्या होता है उसको हमको क्या करना है, अभी पर आवर वैल्यू दी है तो हमको सेकंड में कन्वर्ट करना होता है। तो जो भी वैल्यू, अगर स्पीड अगर दिया, यहाँ पे यस, कैपिटल यस इज द स्पीड रहेगा, तो अगर यस 180 रहेगा तो 180 इंटू, उसको पहले मीटर में कन्वर्ट करेंगे किलोमीटर को, 1 इंटू 10^3 डिवाइडेड बाय 60 इंटू 60, तो 60 इंटू 60 क्या होता है 3600। तो वही टोटल उसका जो फॉर्मूला यहाँ पे हमने दिया है 3600 इंटू एल इंटू एस, एल इन एल डिवाइडेड बाय एस। अब यहाँ पे स्मॉल एल जो रहेगा, स्मॉल एल की वैल्यू क्या रहेगी, 1 माइनस पी एल इंटू एस इंटू स्मॉल एल रहेगी, ठीक है। देन कैपिटल एल इज़ द ग्राउंड लेंथ ऑफ फोटो, ईच फोटो दैट इज़ 1 माइनस पी एल, हाँ यही किलोमीटर में निकालेंगे, और स्पीड ऑफ द एरोप्लेन यहाँ पे किलोमीटर पर आवर में रहेगा, उसको हम सेकंड में कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट, अब एग्जाम्पल देखते हैं किस तरह से एग्जाम्पल पूछा जाता है। इसको आप वीडियो को पॉज करके इस एग्जाम को रीड कर सकते हैं, एग्जाम्पल को। तो यहाँ पे क्या दिया है, स्केल ऑफ द फोटोग्राफ दिया है 1:2000 25,000, एवरेज हाइट ऑफ टेरेन, एलिवेशन ऑफ टेरेन दिया है 335 मीटर, साइज ऑफ द फोटोग्राफ दिए है जैसे कि 230 बाय 230, मतलब एल इंटू स्मॉल डब्ल्यू दिया है, फोकल लेंथ ऑफ कैमरा इज 200 मीटर मतलब स्मॉल एफ दिया है, स्पीड ऑफ द एयरक्राफ्ट इज 270 किलोमीटर पर आवर, मतलब एस की वैल्यू यहाँ पे दी है, इसको हम वी भी कह सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, लॉन्जिट्यूडनल ओवरलैप 65% दिया है, तो उसको हम क्या करेंगे, कन्वर्ट करेंगे, परसेंटेज में दिया है 65/100, मतलब इसकी वैल्यू पी एल की वैल्यू रहेगी, ठीक है। एंड साइड ओवरलैप दैट इज पी डब्ल्यू दिया है हमको 28%, मतलब 28/100 हम कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, डिटरमाइन द नंबर ऑफ फोटोग्राफ्स रिक्वायर्ड टू कवर एन एरिया, एरिया दिया है 150 किलोमीटर बाय 105 किलोमीटर, मतलब कैपिटल एल इंटू कैपिटल एफ डब्ल्यू दिया है। तो देखते हैं इसको किस तरह से सॉल्व करते हैं। सबसे पहले हमें सॉल्यूशन देखेंगे, हम इसको किस तरह से फाइंड आउट करेंगे। सबसे पहले हमको गिवन डाटा लिखना पड़ेगा, यस कंसिडर किया है, स्केल ऑफ द फोटो दिया है 1:2250 25,000, मतलब 1 cm/250,000 cm, 250 में कन्वर्ट किया, याद रखे यहाँ पे एस की वैल्यू डायरेक्टली सिर्फ जो डिनोमिनेटर की वैल्यू रहती है वही लेना है, दैट इज़ एस इज इक्वल टू 250 मीटर और 250 डायरेक्टली। कैपिटल एल हमने क्या किया, नेट एरिया कंसिडर किया, नेट लेंथ कंसिडर किया, इसको मीटर में कन्वर्ट करेंगे, कैपिटल डब्ल्यू मीटर में कन्वर्ट करेंगे, स्मॉल एल स्मॉल डब्ल्यू दिया है जैसे लिखा है, पी एल 65% दिया है उसको कन्वर्ट किया, पी डब्ल्यू दिया है उसको कन्वर्ट किया, एफ दिया है 200 मीटर इसको कन्वर्ट करना है 20 सेंटीमीटर में, याद रखिए इसकी वैल्यू 20 सेंटीमीटर मतलब सेंटीमीटर में लेनी है, और एवरेज एलिवेशन ऑफ टेरेन दिया है 335 मीटर, जो भी डाटा है लिख लिया। देन इफ़ एन वन इज़ कंसिडर हियर, इफ़ एन वन इज़ नंबर ऑफ फोटोग्राफ्स रिक्वायर्ड टू कवर लॉन्जिट्यूडनल स्ट्रिप, अगर अलॉन्ग द लेंथ में आपको क्या करना है, नंबर ऑफ फोटोग्राफ्स निकालना है, तो उसका फॉर्मूला है कैपिटल एल अपॉन वन माइनस पी एल इंटू एस इंटू एल प्लस वन। अब जो भी वैल्यू है यहाँ पे पुट करेंगे, एस की वैल्यू 250, याद रखे एस की वैल्यू 250 और स्मॉल एल की वैल्यू 223, यहाँ पे कन्फ्यूजन नहीं करना है, ऊपर की वैल्यू मीटर में है, एस की वैल्यू मीटर में है 23। अब यहाँ पे लेंथ ऑफ फोटोग्राफ
हमने क्या किया है, सेंटीमीटर में लेना है यहाँ पे, तब जाके वो डायरेक्टली फॉर्मूला आएगा प्लस वन। तो यानी वन की वैल्यू यहाँ पे हमने फाइंड आउट की 76। सिमिलरली एन टू फाइंड आउट करना है अलॉन्ग द विड्थ, वही फॉर्मूला, सिर्फ यहाँ पे W होगा, W अपन वन माइनस पी डब्ल्यू इंटू डब्ल्यू इंटू एस प्लस वन। तो फॉर्मूले में डाल दिया तो टोटल वैल्यूज आ गए 27। अब नंबर ऑफ फोटोग्राफ्स, अब अलॉन्ग द विड्थ अलॉन्ग द लेंथ हमने एन वन एन टू फाइंड आउट किया, तो याद रखे नंबर ऑफ फोटोग्राफ्स होता है एन वन इंटू एन टू। एन वन प्लस करते हैं तो वो रॉन्ग हो जाता है, तो हमें क्या करना है, एन वन इंटू एन टू करना है, ठीक है। तो टोटल नंबर हमको मिलेगा 2052। ओके, अगर प्रॉब्लम के अंदर एक्सपोजर इंटरवल पूछा रहेगा या हाइट ऑफ फ्लाइट या फ्लाइंग हाइट पूछी रहेगी इसके आगे वाले, मतलब इसमें, तो अगर इफ एक्सपोजर इंटरवल एंड फ्लाइंग हाइट इज आस्क्ड इन द प्रॉब्लम देन वी कैन कंसिडर द स्पीड ऑफ द व्हीकल लाइक 180, स्पीड ऑफ द व्हीकल 180 किलोमीटर पर आवर अगर कंसिडर किया तो उसको हम क्या करेंगे, मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करेंगे। जैसे मैंने कहा 180 इंटू 10 रेस टू 3 मीटर हो गया, डिवाइडेड बाई 16 टू 60, 50 मीटर पर सेकंड। कैपिटल एल दिया है तो कैपिटल एल की वैल्यू यहाँ से इस प्रॉब्लम से निकालेंगे हम, इस फॉर्मूले से 1 माइनस 0.65 इंटू 250 इंटू 23, यहाँ पे मिला कैपिटल एल की वैल्यू मीटर में। अब फॉर्मूला है रिक्वायर्ड एक्सपोजर इंटरवल कैपिटल एल अपॉन वी। अब यहाँ पे हमने क्या किया है, एस के जगह वी कंसिडर किया है, स्पीड ऑफ द व्हीकल, तो यहाँ पे कैपिटल एल अपॉन वी क्या हो गया, एक्सपोजर इंटरवल की वैल्यू वहाँ पे पुटअप की, तो यहाँ पे एक्सपोजर इंटरवल आया 40.25 सेकंड, मतलब यहाँ पे एल की वैल्यू मीटर में और नीचे 50 सेकंड में, तो टोटल वैल्यू होगी, एक्सपोजर इंटरवल आ गया 40.25 सेकंड। ओके, नाउ अनदर टर्म, अगर फ्लाइंग हाइट पूछी रहे होगी प्रॉब्लम के अंदर तो यहाँ पे फोकल लेंथ दिया है उसको मीटर में कंसिडर करना है, यस दिया है जैसे के वैसे लेना है, तो फॉर्मूला क्या है, अब यहाँ पे एवरेज हाइट ऑफ टेरेन दिया है, मतलब स्मॉल एच, इस डायग्राम को कंसिडर करते हैं, स्मॉल एच यहाँ पे एवरेज हाइट ऑफ टेरेन रहेगा, कैपिटल एच यहाँ पे फ्लाइंग हाइट रहेगी और स्मॉल एफ रहेगा फोकल लेंथ। तो फॉर्मूला है एस इज इक्वल टू एफ अपॉन एच माइनस एच, देन यू कैन पुट दिस वैल्यूज एंड फाइंड द वैल्यू ऑफ एच लाइक दिस। देन समरी यू कैन राइट लाइक दिस, नंबर ऑफ फोटोग्राफ्स इज इक्वल टू 2052, एक्सपोजर इंटरवल 40.25 सेकंड एंड फ्लाइंग हाइट बिकम्स 6085 मीटर। ओके, नाउ इन दिस वे यू कैन कैलकुलेट द नंबर ऑफ फोटोग्राफ्स इन एरियल फोटोग्रामेट्री। आई होप आपको ये सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हुए होंगे, कोई डाउट्स होगा तो कमेंट्स में पूछिए, फिर मिलेंगे नेक्स्ट स्टोरी में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।